हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे। मैं हूँ आपके साथी हेल्थ केयर स्रोत। तो दोस्तों, आज मैं एक नया टॉपिक लेके आई हूँ, खांसी। हम खांसी पे चर्चा करेंगे कि खांसी किस कारण से होती है और कैसे होती है, उससे क्या कैसे बचाव करना चाहिए। तो चलो हम चर्चा करते हैं। खांसी के कई कारण होते हैं या कई प्रकार से होती है खांसी। तो खांसी मुख्य रूप से तो दो प्रकार की होती है। एक तो जिसे हम गिल्ली खांसी या बलगम वाली खांसी बोलते हैं, एक सूखी खांसी। खांसी एक आम समस्या है जिसका सामना हम सबको करना पड़ता है। और जब कोविड फैल रहा था उस टाइम खांसते या छींकते समय लोग सावधान हो जाते थे कि इसके कोविड हो गया। ऐसा कुछ नहीं है। खांसना छींकना ये मौसम परिवर्तन होता है तब भी हो जाता है। ये तो मामूली समस्या है, इसका सामना तो हर किसी को करना पड़ता है। तो अब हम बात करेंगे कि सूखी खांसी किस कारण से आती है या सूखी खांसी के क्या लक्षण है। सूखी खांसी कई कारणों से आती है। ज़्यादा धूम्रपान करते हैं उसको भी सूखी खांसी आ जाती है। और जिसके टीबी हो या अस्थमा की शिकायत हो, और जिसके ब्रोंकाइटिस हो, या लंग्स में कैंसर हो, या लंग्स में इन्फेक्शन हो, उस कारण से भी सूखी खांसी आ सकती है। और सूखी खांसी कई बार धूल या मिट्टी या डस्ट होता है, उसके कारण भी सूखी खांसी आती है। बाहरी वातावरण होता है धूल मिट्टी का, उसके संपर्क में हम नहीं रहते और अचानक से उसके संपर्क में आते हैं तो भी सूखी खांसी हो सकती है। सूखी खांसी से गले में जलन होती है, गले में दर्द होता है, और पंसलियों में भी दर्द होता है या पंसलियों में सूजन आ जाती है, और बार बार खांसी आती है सूखी खांसी। और सूखी खांसी आती है तब कई बार उल्टी भी हो जाती है या वोमिटिंग का भी मन करता है। तो सूखी खांसी के ये सब कारण हैं और ये कारणों से ही सूखी खांसी आती है। दूसरी होती है बलगम वाली खांसी या जिसे हम गिल्ली खांसी बोलते हैं। बलगम वाली या गिल्ली खांसी फ्लू या सर्दी की वजह से होती है, या अपने जुकाम हो जाती है या लंबे समय तक जुकाम ठीक नहीं होती है, उसकी वजह से ये गिल्ली खांसी आती है। गिल्ली खांसी 2 या 3 हफ्ते में ठीक हो जाती है। और गिल्ली खांसी में खांसी के साथ साथ कफ भी आता है और ये 2-3 हफ्ते में ठीक हो जाती है। लेकिन सूखी खांसी को ठीक होने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो सूखी खांसी 2 से 4 हफ्ते लगते हैं। और 2 से 4 हफ्ते में यदि सूखी खांसी ठीक नहीं हो तो उसके लिए हमें या तो कोई ट्रीटमेंट लेना चाहिए या जो घरेलू नुस्खे हैं उसको अपनाना चाहिए। ये एक आम समस्या नहीं होती है सूखी खांसी। सूखी खांसी एक एलर्जी का रूप ले सकती है जो बाद में हमें गंभीर समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो जब भी लंबे समय से सूखी खांसी आई हो तो हमें घरेलू नुस्खे अपना लेने चाहिए, और घरेलू नुस्खे ठीक नहीं हो तो हमें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तो खांसी के कई लक्षण हैं, जैसे सीने में जलन होना या बार बार खांसी आना, और खांसी के साथ साथ वोमिटिंग होना, ये गिल्ली खांसी के भी लक्षण हैं। तो अब मैं बात करूंगी कि सूखी खांसी हो तो उससे बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए। हमें थोड़ा सा अदरक का जूस निकाल लेना चाहिए और 2 चम्मच शहद में मिलाकर शाम को खाना खाने के बाद रात को सोते समय लेना चाहिए। 4 या 5 दिन लेना चाहिए, जिससे हमें खांसी में राहत मिलती है। और एक जो पीपल का पेड़ होता है उसके छोटी छोटी गांठ होती हैं, उसको पीस कर शहद के साथ मिलाकर लेने से भी राहत मिलती है। और सूखी खांसी हो तो उसमें 1 गिलास गर्म गुनगुना पानी ले लेना चाहिए और उसमें कुछ शहद मिलाकर रात को पीने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। और सूखी खांसी जब भी हो या सूखी खांसी जब भी हमें आ रही हो तो हमें हमेशा मुंह पे या तो रुमाल लगा कर रखना चाहिए या टिश्यू पेपर से हमें मुंह को ढके रखना चाहिए। ऐसे खुले में नहीं खांसना चाहिए या नहीं छींकना चाहिए। और सूखी खांसी जब भी हमें आ रही हो या तो हमें छोटा एक अदरक का टुकड़ा लेकर उसमें नमक लगाकर जाड़ के नीचे दबा लेना चाहिए, जिससे सूखी खांसी में आराम मिलता है। और सूखी खांसी जब भी आ रही हो तो हमें रात को सोते समय दूध लेना चाहिए और दूध में हल्दी पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिलाकर लेना चाहिए। पहले आपने सबने सुना भी होगा कि पहले पुराने ज़माने में सर्दी जुकाम हो जाती थी या सूखी खांसी आती थी तो हमारी नानी दादी हमें दूध में हल्दी मिलाकर पिलाती थी तो हमें आराम मिलता। 2 वर्ष से छोटे बच्चे होते हैं, उनको जब भी सूखी खांसी आए तो रात को सोते समय गुनगुना दूध गर्म करके और दूध में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर देने से बच्चे को सूखी खांसी में राहत मिलती है। और हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होता है तो हल्दी मिलाकर देने से बच्चे को राहत मिलती है। और जब भी बुजुर्गों को सूखी खांसी आए तो 4-5 काली मिर्च होती हैं, उसको कूट कर शहद में मिलाकर और साथ में तुलसी के पत्ते मिलाकर रात को
लेने से सूखी खांसी में राहत मिलती है। और सुबह शाम जब भी गर्म पानी पिए तो उसमें कुछ तुलसी के पत्ते डालकर पीने से राहत मिलती है। और जब भी किसी को सूखी खांसी आए तो हमेशा गर्म पानी ही पीना चाहिए। गर्म पानी पीने से सूखी खांसी में राहत मिलती है। और जब भी सूखी खांसी आए तो हमेशा मुंह को ढक के रखना चाहिए, रुमाल से या टिश्यू पेपर से। ऐसे ही खुले में नहीं खांसना चाहिए या नहीं छींकना चाहिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा? आपको अच्छा लगा है तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और आपका कोई सुझाव हो या आपके कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में ज़रूर लिखना। और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है वो घंटी का बटन ज़रूर दबाना। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। ओके, बाय बाय।